हेलो गाइस, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और ये रेड वाले बटन को दबाएं ताकि मेरी हर वीडियो आप तक पहुंच सके। जी मैं आपको बताऊं, ये देखो, ये मेरा ट्रैक्टर ट्रैली है और वो साथ में ट्रक है। अब इसमें वाओ, ये तो बहुत प्यारा है ना बहुत प्यारा है। ये देखो कितने प्यारे लग रहे हैं, दोनों का कलर सेम ही है। वो ये देखो, ये है, ये पीछे से चेक करो कैसा है ना, मज़ेदार। वाओ, क्लैपिंग मजा। अब हम इसको आगे लेके चलते हैं गाइस, ये देखें आगे जा रहा है। वाह बहुत ही सुंदर। ओ वाह वाह वाह। ओ नो, ये तो गिरने वाला है, गिर गया, ये नो गिर गया नीचे। अब इसको हम उठाते हैं जल्दी से। क्या लाएं? बेलचा लाएं। ये देखो, अब हम इसको उठाते हैं ऊपर बेलचे से। ये लो, उठ गया, क्लैपिंग उठ गया। अब हम इसको लेके जाते हैं आगे, जैसे हम पहले करते थे। वो देखो आगे क्रेन आ गया, क्रेन से लगने से बच गया। चले अब एक साथ खड़े हो गए। ये ट्रैक्टर है, ट्रैक्टर को लेके चलते हैं, आगे लेके चलते हैं ट्रैक्टर को। ये देखिए ट्रैक्टर जा रहा है बच्चों, सुंदर है ना ट्रैक्टर, काफ़ी प्यारा है, बढ़िया है। वो ट्रेन निकल गई। अब इसको क्या करेंगे? हम इसको अब रिपेयर करेंगे। ये देखो हम फिट करने लगे दोबारा। ओ यस, बहुत बढ़िया। ओ ट्रंक, ये एक और बेलचा आ गया। वाह बहुत खूब। देखो कितने प्यारे लग रहे हैं तीनों, है ना, बहुत ही प्यारे लग रहे हैं भाई। कमाल हो गया, कमाल हो गया। अब हम आपको एक और चीज़ दिखाते हैं। ये देखो, अब हम लेके आ रहे हैं टैंक और एक साथ फौजियों की गाड़ी। वो देखो टैंक कितनी प्यारी है, चेक करो। वाह बहुत ही बढ़िया। वाह रास्ता बन गया, क्या बात है। ये ऊपर जा रही है, अब ऊपर जाएगी। ये देखो जी, ये आ गई। ओहो वाह वाह वाह, क्या है, क्या ही प्यारी है। वाह बहुत अच्छी है ये तो। ये देखिए जी, ये हमारी टैंक है। ये हमारी गाड़ी है ब्लैक कलर की। ये गाड़ी हम लेके जाएंगे ऊपर, इसलिए कि आगे जाके हमें गाड़ी की ज़रूरत पड़ेगी। ये आगे भी टैंक के पास। अभी ये और जीप आ गई है बगैर शर्ट के। ये इसका रिपेयर करने के लिए दे रहा हूँ मैकेनिक को। ये लें जी, आप भी आ जाओ इधर। ओके वाओ, ये भी बहुत प्यारी है, मुझे बहुत प्यारी लगती है ये। ओ मेरी फेवरेट कार फरारी। वाह बहुत प्यारी है ये, देख चेक करें कितनी प्यारी है। वाह कमाल हो गया, कमाल हो गया है, कितनी सुंदर है भाई। क्लैपिंग क्लैपिंग क्लैपिंग। वाह रेड वाली गाड़ी बहुत ही सुंदर, बहुत ही सुंदर, बढ़िया, क्या प्यारी गाड़ी है, ये मेरी फेवरेट है। अब हम आपको आगे दिखाते हैं गाड़ी। ये देखो 4 हो गए टॉयज हमारे पास। ये 5वीं कार यानी 5 कार। वाह ये तो बहुत प्यारी है ना गाइस, बहुत प्यारी है। अब हम आपको दिखाते हैं इसके साथ वाली। वो साथ वाली कौन सी है अभी आप देखिएगा। वाह साथ वाले तो फौजी हैं। वाह मुझे भी आगे जाना, जल्दी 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 आगे आ जाओ ना। तो आप चलोगे तो मैं आगे आऊँगा, आप तो आगे जा नहीं रहे। मैं जा रहा हूँ, तुम इधर क्यों खड़े हो? ओ अपनी गन उठाओ, जल्दी करो ना, गन उठाओ। अच्छा मैं उठाता हूँ, ये लो उठा ली गन मैंने। अब ठीक है, हाँ अब ठीक है। अब इनकी रखवाली रखनी है, कोई चोर इन गाड़ियों को ना ले जाए। ठीक है सर, मैं भी रखूँगा रखवाली। वाह बहुत प्यारी गाड़ियाँ लग रही हैं सब, कमाल की हैं। वो एक और टैंक आ गई साथ में फौजी। वाह वाह बहुत ही सुंदर, क्या बात है, बहुत ही अच्छा। वो टैंक फंस गई है, अब इसको निकालते हैं। ये देखिए आगे चलेगी, निकल गई है। चलें जी अब जाने दें, मेरा फौजी गिर जाएगा। नहीं गिरता भाई, आगे तो आने दो, नहीं गिरा। वो वाह बहुत ही सही। वो गन फिर गिर गई। गन उठाओ अपनी, जल्दी करो। ये लो मैंने अपनी गन उठाऊंगा, मैं कैसे उठाऊँ? अब क्रेन आ गई है, क्रेन से अब भर्ती डालेगी। ये देखें, वाह वाह बहुत ही प्यारी। यहाँ ट्रैक्टर खड़ा है।